मध्य प्रदेश से एक साथ 15 शिफ्ट के ऑर्डर्स आए और हम लोग फिर निकल गए मुंबई के सबसे बड़े मार्केट। हाय गाइस, सुबह रेडी होकर मैं निकल जाता हूँ गोविंदी, शोएब को लेता हूँ, सीधा पहुँच जाता हूँ स्टोर और आते ही हमें मिल जाता है 15 ऑर्डर शर्ट का मध्य प्रदेश से। सच्ची बोलूँ तो इतने ऑर्डर्स आते हैं तो मोटिवेशन मिल जाता है। फिर हम लोग पैकेजिंग स्टार्ट कर देते हैं, सारे प्रोडक्ट को अच्छे से जम्बो थैली में पैक करते हैं। फिर उसके बाद मैंने सारी पैकेजिंग को अच्छे से पैक करने के बाद मैं उस पर प्रॉपर टेप लगाता हूँ। टेप लगाने के बाद हम लोग निकल जाते हैं कुरियर ऑफिस और वहाँ पहुंचने बाद मैं वेट चेक करता हूँ 3.5 kg। उसके बाद हम लोग निकल जाते हैं अपना प्रोडक्ट लेने, जो हमारा पार्सल आया था और उसको रिसीव करने का था, और फिर ट्रेन पकड़ के निकल जाते हैं घर के लिए। ऐसे ही खत्म होता है आज का दिन। अगर आप लोग को भी जानना है कि न्यू प्रोडक्ट क्या है तो फॉलो करके साथ में बने रहो, कल पता चल जाएगा।